फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय मम्माज़ यूट्यूब चैनल। आज मम्मा की तबीयत थोड़ी ख़राब थी, तो मैंने सोचा मम्मा की हेल्प करी जाए। तो आज मैं अपने पापा के लिए बनाने जा रही हूँ कॉफ़ी। बनाना शुरू करते हैं। भी बना देती हूँ, मम्मा खुश हो जाएंगी। और अब मैं डाल रही हूँ शुगर। और अब आ गई कॉफी। डालूंगी ये। अब फ्लेम को थोड़ा हाई पे जाते हैं और मिक्स 2 मिनट्स में कॉफी बन जाएगी। मम्मा पापा तो हैप्पी हो जाएंगे। बताइए किसने ऐसी कॉफी बनाई है। ये तो सबसे इजी मेथड है। मुझको फेंट के भी आती है, पर आज मैं जल्दी वाली बना रही हूँ। अगर आप लोगों को फेंटने वाली चाहिए तो वो भी कमेंट करिएगा। कमेंट। चाहिए